अंतरिक्ष यान के पीछे जलने वाला फ्यूल अंतरिक्ष में जाकर बिना ऑक्सीजन के कैसे जलता है? आग जलाने के लिए मुख्य रूप से 3 चीजों का होना जरूरी है: ईंधन, उष्मा और ऑक्सीजन। इनमें से अगर एक की भी कमी हुई तो आग नहीं जलेगी। अंतरिक्ष यानों को भी इसी तरह से ईंधन को जलाकर अंतरिक्ष में ले जाया जाता है। अंतरिक्ष यान का उड़ना न्यूटन के तीसरे नियम के सिद्धांतों पर आधारित है। यानों को पृथ्वी से ईंधन को जलाकर आसानी से ऊपर उड़ा दिया जाता है, लेकिन यान जैसे जैसे पृथ्वी के वायुमंडल से ऊपर जाता है तो ऑक्सीजन की कमी आती जाती है और एक समय बाद यान वैक्यूम यानी निर्वात में हो जाता है, जो रॉकेट में मौजूद सॉलिड और लिक्विड फ्यूल के साथ मिलकर हीट यानी उष्मा जनरेट करता है और रॉकेट को वैक्यूम में भी आगे गति करने की एनर्जी प्रोवाइड कराता है। इसी तरह अंतरिक्ष यान अंतरिक्ष में भी गति करता रहता है।